परिवार को मेरी और मेरे पूरे परिवार की तरफ से श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। और आप सभी के जीवन में खूब सारी खुशियाँ हो, राधा रानी की, कृष्ण भगवान की कृपा हमेशा बनी रहे, सब परिवार कुशल मंगल से हो, खुशियों से भरपूर हो, किसी प्रकार की कोई कमी न हो, यही कामना करते हुए जय श्री कृष्ण, राधे राधे, बोलो राधे राधे।